भारतीय राजनीति में हिंदुत्व कोई नया शब्द नहीं है। भारत की राजनीति में हिंदुत्व को लेके कई बार पॉलिटिक्स में उतार चढ़ाव देखे गए हैं, लेकिन हिंदुत्व शब्द का इस्तेमाल अब विदेशों में भी हो रहा है। अमेरिका में करीब 40 से ज्यादा यूनिवर्सिटीज एक ऐसी कॉन्फ्रेंस का साथ दे रही है जहां पे एक नैरेटिव सेट करने की कोशिश की जा रही है। इस कॉन्फ्रेंस का नाम है डिसमेंटलिंग ग्लोबल हिंदुत्व, यानी ग्लोबल हिंदुत्व को ब्रेक डाउन करना, उसे खत्म करना। सितंबर 11 और सितंबर 12 2 दिन तक यहां पे अमेरिका में वर्चुअली यहां से एक कॉन्फ्रेंस रन की जाएगी, जिसमें बहुत सारे स्पीकर्स हैं जो असल में भारत में मौजूद हैं और वो इस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करेंगे। इस कॉन्फ्रेंस से अगर आप टॉपिक्स देखें तो उन टॉपिक्स में कोशिश की गई है हिंदुत्व को ब्रेक डाउन करने की। हिंदुत्व का ओरिजिन क्या है, हिंदुत्व कहां से आया है, हिंदुत्व में क्या कास्ट का रोल है, इस्लामोफोबिया क्या है। टीवी 9 भारतवर्ष ने इस कॉन्फ्रेंस के ऑर्गेनाइजर से बात करने की लगातार कोशिश की। हमने उन्हें कई ईमेल भेजे, यहां तक कि फोन कॉल्स भी किए, लेकिन किसी भी ऑर्गेनाइजर ने हमसे बात करने के लिए मना कर दिया। अमेरिका में पिछले 2 हफ्तों से डिसमेंटलिंग ग्लोबल हिंदुत्व और हिंदू अमेरिकन जो भारत के मूल के लोग हैं, जो अमेरिका में रह रहे हैं, वो सोशल मीडिया पे लगातार इस कॉन्फ्रेंस को लेके अपने विचार प्रकट कर रहे हैं। हमने आज यहां पे काफी लोगों से बात की। टीवी 9 भारतवर्ष ने फॉर्मर GW प्रोफेसर, जॉर्ज वॉशिंगटन यूनिवर्सिटी के फॉर्मर प्रोफेसर 8 मरे से बात की और उन्होंने हिंदुइज्म के बारे में यह बताया। All right, Dr. Ert, thank you so much for joining us. As you know, we talked. There is this conference that's happening currently. It's a virtual conference. It's called as Dismantling Global Hindutva. So not a lot of Americans understand that Hinduism is, first of all, they think it's a religion. But if you, again, peel away the curtain, it's not really a religion. It is a whole tradition of knowledge. And the Vedic tradition, the Vedas, the whole body of work, the whole, which is what Hinduism is rooted in, is a very rich collection of very ancient knowledge, but they offer very sound principles for living. And that then, I think, is where the more and more Americans are discovering. For instance, Americans have been exposed to the teachings of the many Indian gurus that came over here to visit. Starting with Vivekananda, right? And so that gave some Americans a different flavor of Hinduism, and they got to maybe even experience that inner peace. And so that might be part. The Bhagavad Gita starts off with this war, charioteers lined up against each other, but very quickly you find out no, the teachings in the Bhagavad Gita and all the other Hindu scriptures are really teachings of peace and inner peace and sound principles for living. So that I believe is growing more. That may not have been the case for many Americans, but many Americans now over time have, I think, received that idea of Hinduism, which is different. 8 मरे ने हमें यह समझाने की कोशिश की कि अमेरिकी जो कॉमन अमेरिकन हैं उनको हिंदुइज्म के बारे में बहुत कुछ कम पता है और शायद इसी का फायदा उठाकर एक पॉलिटिकल एजेंडे को आगे पेश किया जा रहा है। मंगा अनंतमला ये एक नेता है जो भारतीय मूल की नेता है। हमने इनसे बात की और आप देखेंगे किस तरह से वो बता रही हैं कि क्यों हिंदुइज्म को, हिंदूस को और हिंदू अमेरिकन को इस बात का बहुत बड़ा दुख है कि इस तरह की एक कॉन्फ्रेंस आज अमेरिका में हो रही है। Manga, thank you so much for doing this. I wanted to ask you, there has been a lot of talk about dismantling global Hindutva. What is your take on this conference that's going to take place in the next 2 days and talk about something
that a lot of Americans actually do not know what it is? Okay. Well, this entire Dismantling Hindutva conference is all about sabotaging Hindus and Hinduism in totality. What is Hindutva anyways? The word Hindutva doesn't exist at all. The twa added to Hindu is just in Sanskrit is just a grammar, and the meaning when it's added in grammar as Hindutva is being in that self, that is Hinduness. So what is wrong about in us being Hindus as Hindus? I mean, we have so many beautiful things for the world to practice, yoga and everything else that we have given, and our Ayurveda, I mean, the advanced medical field that we practice. So everything added is Hindutva, and us being in that state of realizing that we are Hindus and we have good concepts that the world can take and live with. This entire conference is all about sabotaging. And also, point to be noted, is to shift the attention of the world from the 9/11, which was a terrorist act, toward Hindu. Otherwise, what is the hurry in also wanting to do it in the same week or closer to 9/11? I think, and even if you look at Audrey Tersh, who is actually trying to lead this, what is the professorial credentials? They're very, very poor. 1.4 out of 5. What kind of a professor would have a professorial credential of 1.4 rating from the students? हमें डिसमेंटलिंग ग्लोबल हिंदुत्व यानी DGH और हिंदू अमेरिकन फाउंडेशन जो ट्विटर पे एक तरह से वॉर कर रहे हैं इस मुद्दे को लेके, हमने दोनों पक्षों से बात करने की कोशिश की। जैसा कि हमने आपको बताया कि DGH ने हमसे बात करने से मना कर दिया, लेकिन हिंदू अमेरिकन फाउंडेशन की सुहाग शुक्ला ने हमसे बात की और उन्होंने हमें समझाने की कोशिश की कि क्यों उन्हें लगता है कि ये जो मुद्दा है ये एक पॉलिटिकल बायस है और ये हिंदू फोबिया को अमेरिका में जन्म दे रहा है। सो थैंक यू सो मच फॉर डूइंग दिस। आई नो हिंदू अमेरिकन फाउंडेशन has been pretty active about dismantling global Hindutva perspective, right? I mean, there is a lot of stuff going on social media. I wanted to understand from you, what is your take on this conference? My take on the conference, I mean, it's a political event. It's a partisan event. I think that the language that the event organizers have posted, the types of speakers that they've platformed, as well as the types of resources that they have put on their website as primary resources, give a very clear indication that they are against and seeking the dismantling of the political ideology of the Bharatiya Janata Party. Now that in and of itself, it's a democracy, both here and in India, is a legitimate exercise where the community and we at the Hindu American Foundation feel that there's been a gross overstep is in implying and falsely advertising that it was sponsored by leading universities across the United States and Canada. करीब 900 ऐसे स्कॉलर्स हैं जिन्होंने एक लेटर पे अपना दस्तखत दिया है जो इस कॉन्फ्रेंस का समर्थन करते हैं, लेकिन कई ऐसे उसमें स्कॉलर्स हैं जिन्हें शायद इसकी तकनीक डिटेल्स नहीं पता थी। हमसे बात करते हुए एक स्टूडेंट ने, इसी यूनिवर्सिटी के एक स्टूडेंट ने कहा कि जब उसने अपने प्रोफेसर को इस बारे में अवगत कराया तो वो अपने डिसीजन को रिग्रेट कर रहे थे। इस कॉन्फ्रेंस का एजेंडा क्या है? क्यों यह कॉन्फ्रेंस की जा रही है? क्या वजह है कि यह कॉन्फ्रेंस अब हो रही है? क्या वजह है कि इसके जितने भी स्पीकर्स हैं वो सारे के सारे भारत में एक लेफ्ट लीनिंग रखते हैं? क्यों इस कॉन्फ्रेंस में किसी भी ऐसे नेता, लीडर, एकेडमियन या एक बुद्धिजीवी को इनवाइट नहीं किया गया जिनके विचार इससे विरुद्ध है? हमें इसका जवाब नहीं मिला।
क्योंकि जब भी हमने ऑर्गेनाइजर से बात करने की कोशिश की, हमें उन्होंने जवाब नहीं दिया। लेकिन जब इस कॉन्फ्रेंस के ऑर्गेनाइजर्स खुद ही हमसे बात नहीं करना चाहते थे, तो हम उनका पक्ष सामने नहीं रख सकते। अमेरिका में ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो यूनिवर्सिटी में जाते हैं, जो अमेरिका में पढ़ाई कर रहे हैं, जो भारतीय अमेरिका की अगली पीढ़ी है। उन लोगों को इस बात से बहुत क्षति पहुंची है कि उनके रिलीजन को एक आइडियोलॉजी के साथ मिलाकर उसे ब्लर करने की कोशिश की गई है। यह 2 दिन की कॉन्फ्रेंस ऐसे समय पर हो रही है जब 9/11 की 20वीं एनिवर्सरी है। कई लोगों का ऐसा मानना है कि ग्लोबल हिंदुत्व को इस तरह से हाईलाइट करके शायद जो असली मुद्दे हैं उनसे यहां पे लोगों को भटकाया जा रहा है। भारतीयों को, हिंदुओं को अमेरिका में मॉडल माइनॉरिटी भी कहा जाता है, क्योंकि अमेरिका में जो भारतीय हैं वो वेल टू डू है, सबसे ज्यादा एथनिकली रिच हैं और अमेरिका में बहुत सक्सेसफुल है। कई लोगों का यह भी मानना है कि भारतीयों को नीचे दिखाने के लिए शायद इस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया जा रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं इस कॉन्फ्रेंस के सारे तार भारत और भारत की राजनीति से जुड़े हुए हैं। वॉशिंगटन डीसी से रोहित शर्मा, टीवी 9 भारतवर्ष। हमने की गलती फिर एक बार, कोरोना ने किया दोबारा प्रहार। मास्क, 2 गज दूरी, करें अपनी सुरक्षा पूरी। कोरोना टीका हम सबको लगाना है, मिलकर साथ समझदारी से कोरोना को हराना है।